अभी पहले चियो ये स्पेशल केरला का है ये। अच्छा अभी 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 अक्को क्या करेगी मालूम है, सुनो ना, अक्को एक हाथ में केला पकड़ेगी, उसका केला बाकी है, और एक हाथ में ये रखेगी। देख ऐसा लेते हैं, ऐसा एक देख ऐसा हम लोग खाते खा हैं, चुके हैं। ये सिप पीते हैं ऐसा। यार इन लोगों का ट्रेंड है केरला वालों का। तू पागल कर है, देख नहीं उल्लू नहीं, केरला वालों का ऐसा खाने का हाँ और फिर इसको पीने का। मैं बहुत खा लिया। मैं अभी खा ली है, तेरी बारी है। अरे चल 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 जल्दी चल जल्दी चल, वो लोग खा उसका भी चुके हो हैं गया, पहले। सबके केले हो गए, तू ही तेरा बची बचा है। इसके लिए तो बताइए ट्रेंड होता है, एक ऐसा खाने का सिप मारने का फिर सिप पीने का। चल क्यों खा लिया? हमको पागल पता है नहीं सब था ना, कुछ। उसने ये आके बता के बताया गया अभी। वो। ये जब वो अभी किया ना, बता कर गया। तो उसने बताया। चल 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 जल्दी। केरला कहाँ गया, मैंने क्यों बताया, केरला का ट्रेंड तुम है। लोगों ने मुझे उल्लू बनाया है नहीं बनाया है। और याद एक बाइट मार और एक सिप पी, फिर उसका टेस्ट देख। ऐसा बाइट मार, हाँ जल्दी जल्दी जल्दी, अभी सिप पी। एक हाथ से ये ले, पी। अरे कटोरी उठा के रखने का, चम्मच से नहीं जाता ये। हाँ अब उसको चबा केले को, अब उसको चबा, अब टेस्ट देख कैसा है। अच्छा ये चम्मच कैसा? हटा, ऐसा इसकी इज्जत नहीं खराब करने का। देख मैंने बिना उसके चम्मच के अब वो पहले बाइट मार, हाँ। पहले बाइट मार, हाँ अब ये इसको हाँ पी। अब इसको अब देख कैसा कैसा फ्लेवर है, थोड़ा केले का हल्का सा ऐसा मीठे का, कैसा फ्लेवर है। ये ट्रेंड है केरला वालों का। देखा, सब केरला लोगों वालों ने का मिस trend कर है। दिया। और क्या अच्छा लग रहा है, हम लोग ने मिस कर दिया। आयत ने केला मंगाई है अभी, आयत केले के साथ खाएगी। खत्म, किचन में खत्म हो गया सब। नहीं नहीं पीना, पूरा करना। ये हटा रही हूँ, आगे रख लो। पूरा एक खा। सिप मार। अच्छा लग रहा है ना, किसी को नहीं मिला। मेरे दो बनाना आ रहे। अब बाइट चबा ऐसा कैसा मजा आ लग रहा रहा है। अब बता पूरे हिंदुस्तान में तेरे से बड़ा पागल कौन होएगा जो केले के साथ घुमा फिरा। कितनी बड़ी पागल है तू। पागल नंबर 1 इन द वर्ल्ड तू है जो केले के साथ घुमा पी रही है। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। दूसरी पागल